नाजरीन आप लोग देख सकते हैं इस वक्त इस्लामाबाद में बहुत तेज़ बारिश लगी हुई है। ठीक है, इतनी आवाज़ें आ रही हैं, आपको आवाज़ तो आ रही होगी पीछे बैकग्राउंड पे। बहुत बहुत तेज़ बारिश लगी हुई है। आप लोग बताएं आपकी तरफ बारिश लगी हुई है या नहीं। पूरी वीडियो देखें और उसके पहले मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लें और बताएं आपको ये बारिश वाली वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाजमी लाइक कर देना। तो आगे आप वीडियो पूरी देख लें।